बाद लोग हम गेहूँ लगा चुके हैं, मतलब कतरने के बाद शाम टाइम हो गया। अपना सोनालिका फिर से चलने जा रहा है कतरई पर। और भाई महिंद्रा तो मैं ढो रहा हूँ गेहूँ, महिंद्रा से गेहूँ ढो रहा हूँ। तो जी स्वागत है। पटिया लगवाया था के पटवे लगवाया लंडे पटिया। तो भाई देख पटिया लगा ले, हम पहले लगा ली पटिया। आप चलते हैं देखते हैं क्या होता है। पटिया लगाने के बाद भाई थोड़ा ना हो गए का इतना लोड मतलब है लोग के मतलब 4 नंबर हाई के 4 नंबर में ट्रैक्टर को उठाया जाएगा गले पर।